हेलो दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? आशा करता हूँ कि आप लोग सब ठीक होंगे। आज हम आए हैं बटुक भैरव मंदिर दर्शन करने के लिए। आप लोग के भी दर्शन करवाएंगे। बटुक भैरव मंदिर के अंदर हम कुछ बोले नहीं है क्योंकि मंदिर में बोलना अलाउ नहीं था, इसीलिए खाली रिकॉर्डिंग किए हैं और उस रिकॉर्डिंग में आपको पूरा दिखाए गए बटुक भैरव का अंदर का दृश्य और उसका अंदर का नज़ारा। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और चैनल में अगर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। श्री बटुक भैरव मंदिर का प्रवेश द्वार है। बहुत ज़्यादा भीड़ है, संडे होने के कारण बहुत ज़्यादा भीड़ है मंदिर में। बहुत ज़्यादा भीड़ है बटुक भैरव मंदिर में। क्या लाइन दो लाइन हो? लाइन में लगी हुई है सब दर्शन करने के लिए। बटुक भैरव मंदिर में दर्शन करने के सब लाइन में लगे हुए हैं, काफ़ी ज़्यादा भीड़ है। संडे होने के कारण काफ़ी ज़्यादा भीड़ है। संडे लोग ज़्यादा दर्शन करते हैं। ये बटुक भैरव मंदिर है। पंचमुखी हनुमान जी मूर्ति। दक्षिणेश्वर पंचमुखी हनुमान जी मंदिर। खंडेश्वर महादेव मंदिर। सब लाइन लगाए हुए हैं दर्शन करने के लिए। ये बटुक भैरव मंदिर के अंदर का दृश्य है। काफ़ी संख्या में लोग आए हैं दर्शन करने के लिए। ये हवन करने की जगह है। संडे के दिन ज़्यादा भीड़ होता है।
बैठक भैरव मंदिर का बाहर का दृश्य है। बैठक भैरव मंदिर यहाँ से भी आप दर्शन कर सकते हैं।